शार्क के जीवन चक्र की शुरुआत एक छोटे अंडे से होती है, जिसे समुद्र में छोड़ा जाता है और धीरे धीरे एक जीवित शार्क में विकसित होता है। जब अंडा से निकलने के बाद एक शार्क के शिशु को पुप कहा जाता है और वह अपनी मां के साथ तट के पास तैरता है, जहां उसकी सुरक्षा होती है। जब पुप बड़े होते हैं, वे समूह में तैरने लगते हैं और अपने चारों ओर के वातावरण को समझना और शिकार करना सीखते हैं। जब युवा शार्क परिपक्व होते हैं, वे प्रजनन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं और मछलियों के लिए अद्वितीय युग्मन व्यवहार प्रदर्शित करते हैं। प्रजनन के बाद नवजात शार्क को सुरक्षित स्थानों पर रखा जाता है, जहां वे बड़े होकर समुद्र के अन्य खतरों से बच सके।